दोनों दोनों हाथों से इसको फोड़ा और ऊपर से उछाल कर पकड़ा। अच्छा नारियल है देखने में, चाकू से धीरे धीरे काटा जा रहा है। इस नारियल को बहुत अच्छा नारियल है, इसके छिलके को अलग किया जा रहा है, आगे पीछे से काटा। ये देखिए धीरे धीरे चाकू चलाता हुआ ये बंदा स्टाइल में हटा रहा है इसके छिलके को। बहुत अच्छा नारियल है। ये देखिए दोस्तों घुमा घुमा कर स्टाइल में इसके छिलके को हटाया जा रहा है चाकू के द्वारा। कच्चा नारियल है, अच्छे क्वालिटी का है, बेहतरीन स्वादिष्ट होता है। इसका पानी भी सेहत के लिए फ़ायदेमंद।